નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનો તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ સાતની જે હિન્દી વિષયની જે એકમ કસોટી એટલે કે પ્રશ્ન બેંક આવી ચૂકી છે તારીખ ચાર એક બે હજાર પચીસના રોજ તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન આપણે આ વિડીયોની અંદર જોઈશું અને તેમના વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને પણ જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળે रहे तो चलो अपने शुरुआत करिए प्रश्न नंबर एक निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए जमना गुण पांच विभागे नंबर एक बेटी धरती पर उजियारा कैसे करेगी बेटी चांद के जैसे चमक कर धरती पर उजियारा करेगी नंबर बी स्वयं सेवक का अर्थ क्या होता है स्वयं सेवक का अर्थ सेवा की भावना से काम करने वाला इंसान होता है नंबर तरन चौथी स्त्री ने अपने बेटे का परिचय किस प्रकार दिया चौथी स्त्री ने कहा कि मेरा बेटा तो एक साधारण लड़का है वह न तो गंधर्व सा गायक है न भीम सा बलवान और न बृहस्पति सा बुद्धिमान मैं उसकी प्रशंसा कैसे करूं इस प्रकार चौथी स्त्री ने एक सीधे साधे लड़के के रूप में अपने बेटे का परिचय दिया नंबर चार अपना पढ़ना लिखना क्यों चाहते हैं आप मैं पढ़ना लिखना इसलिए चाहता हूँ ताकि ज्ञान प्राप्त कर सकूं और अपने विचारों को व्यक्त कर सकूं यह जीवन को बेहतर बनाने में मदद करता है नंबर पाँच हजरत अली ने एक मोमबत्ती बुझाकर दूसरी मोमबत्ती क्यों जलाई तो हजरत अली राज का काम कर रहे थे इसलिए उन्होंने राज की मोमबत्ती जला रखी थी जब उन्होंने निजी काम शुरू किया तो वह मोमबत्ती बुझाकर उन्होंने अपनी मोमबत्ती जलाई इस प्रकार चोरी और हराम खोरी से बचने के लिए हजरत अली ने दूसरी मोमबत्ती जलाई विभाग बे नंबर एक बेटी धरती पर क्या करेगी जिस तरह आकाश में चांद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूंगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊंगी नंबर बे हमारे पुरखों ने क्या कहा है हमारे पुरखों ने कहा है किसी के धन माल की लालसा मत करो माँ ग्रदनम नंबर no. त्रन दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में क्या कहा दूसरी स्त्री ने अपने बेटे की तारीफ में कहा कि उसकी बराबरी कोई नहीं कर सकता वह बहुत ही शक्तिशाली है वह बड़े बड़े बहादुरों को भी पछाड़ देता है वह आधुनिक युग का भीम है इस प्रकार दूसरी स्त्री ने अपने बेटे के बल का बखान किया नंबर चार बेटी दुनिया को कैसे समझना चाहती है बेटी मेहनत कर पढ़ाई करेगी और अपनी बुद्धि का विकास करेगी वह लोगों के कार्यों और व्यवहारों को देखेगी इस तरह बेटी दुनिया को समझना चाहती है नंबर पाँच अंत में वृद्ध महिला ने क्या कहा अंत में वृद्ध महिला ने कहा कि जो बहुत देर से इन औरतों के पीछे चलती हुई इनकी बातें सुन रही थी पास आकर बोली देखती क्या हो यही हीरा है विभाग त्र नंबर एक आप बड़े होकर क्या बनना चाहते हैं बड़ा होकर मैं अपंगों का डॉक्टर बनना चाहता हूँ नंबर बे आप किसको प्रामाणिक इंसान कहते हैं તેમનો જવાબ અહીં આપેલો છે નંબર 3 આદમી સચ્ચા हीरा કેસે બન સકતા હૈ તો તેમનો જવાબ પણ અહીં આપેલ છે જો તમે અહીં જોઈ શકો છો નંબર 4 બેટી ફૂલ જેસી સુંદર બનકર ક્યાં બનના ચાહતી હૈ જિસ તરહ બાગ મે સુંદર ફૂલ ખીતે હે ઉસી તરહ મે દુનિયા રૂપી બગીચા મે ખેલુગી ઓર અપને કાર્યો સે જીવન મે સુગંધ ફેલાઉંગી નંબર 5 नरेंद्र में कौन कौन से गुण नजर आते हैं नरेंद्र में दृढ़ता और आत्मविश्वास समाज सेवा ज्ञान की खोज और सादगी और स्वयं के गुण नज़र आते हैं विभाग चार नंबर एक बेटी क्या बनना चाहती है बेटी पढ़ना लिखना और मेहनत करके आगे बढ़कर आत्मनिर्भर और दुनिया के व्यवहारों को देखना और समझना चाहती है नंबर बे पहली स्त्री ने अपने बेटे की प्रशंसा कैसे की तो दिमाग जो अपन यहाँ पे ले जाए तो मैं जो शो को जो नंबर तन लड़के ने रोने का क्या कारण बताया लड़के ने रोने का कारण बताते हुए कहा उसके पास एक चरवटी थी जो कहीं गिर गई अगर वह नहीं मिली तो माँ उसे बहुत पीटेगी नंबर चार बेटी पढ लिख कर क्या करेगी तो जवाब तेमनोजा बीच नंबर पांच सफलता से आधार क्या क्या है लक्ष्य के प्रति एकाग्रता अविरत अभ्यास कठोर परिश्रम और लगन ही सफलता के आधार है विभाग पांच एक हवा को चुम्ना का अर्थ क्या होता है हवा को चुम्ना का अर्थ प्रगति करती हुई अपनी मंजिल पर पहुंचना देता है नंबर बे आप अपने माता को किस काम में मदद करते हैं તો તેમનો જવાબ છે નંબર 3 તીસરી શ્રીને apne બેટેકી વિશેષતામાં શું કહા તો તેમનો જવાબ અહીં આપેલા છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો ત્યાર પછી નંબર 4 છે આત્મનિર્ભર બનنے کے لیے آپ کیا کریں گے નંબર 5 મુખ્ય અતિથિ કો દ્વાર પર ક્યો રોક દિયા ત્યાર પછી આપણે આગળ જોઈએ તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ સાતની જે ઓરિજિનલ પ્રશ્ન બેંક સોલ્યુશન તારીખ ચાર એક બે હજાર પચીસના રોજ હિન્દી વિષયની પ્રશ્ન બેંક સોલ્યુશનની પીડીએફ આપણે એપ્લિકેશન ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ પરથી મળી જશે અને આપણા વોટ્સઅપ નંબર પરથી પણ મળી જશે પ્રશ્ન નંબર બે પરિચ્છદ કે આધાર પર પ્રશ્નો કે ઉત્તર લીખીએ જેમના ગુણ પાંચ વિભાગે જે પરિચ્છદ પરથી તમને પ્રશ્નોના જવાબ આપેલા છે જે તમે ધ્યાનપૂર્વક જોઈ શકો છો અને લખી પણ શકો છો ત્યાર પછી આપણને આપેલો છે વિભાગ નંબર બે તેમના પણ પ્રશ્નોના જવાબ અહીં તમને આપી દીધેલા છે જે તમે ધ્યાનપૂર્વક લખી શકો છો ત્યાર પછી છે વિભાગ નંબર ત્રણ તો તેમના પણ પ્રશ્નોના જવાબ અહીં તમને આપેલા છે જે તમે જોઈ શકો છો प्रश्न नंबर त्रण निम्नलिखित वाक्य में से विशेषण छाट कर उसका प्रकार लिखिए गुण पांच विभाग एक नंबर एक कुछ लोग गिरनार की परिक्रमा करते हैं कुछ लोग अनिश्चित संख्या वाचक विशेषण नंबर बे मिर्च का स्वाद तीखा होता है तीखा गुणवाचक विशेषण नंबर त्रन मेरे पास तीन किताबें हैं तीन निश्चित संख्यावाचक विशेषण नंबर चार ममता ने एक किलो चीनी खरीदी तो एक किलो परिमाण वाचक को, को, को कोई देख गया कोई विशेषण विभाग नंबर बीरबल बुद्धिमान था बुद्धिमान गुणवाचक विशेषण नंबर बे रमेश सातवी कक्षा में है सातवी निश्चित संख्यावाचक विशेषण नंबर त्रन वे लड़ लड़कियां खेल रही है तो वे सार्वनामिक विशेषण नंबर चार राधिका ने एक लीटर दूध खरीदा एक लीटर परिमाणवाचक विशेषण नंबर पाँच सागर के पास थोड़ी ही ट्रॉफी है थोड़ी अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण तर पी जो ये विभाग नंबर तर विवेक ने पाँच किलो चावल मंगवाया पाँच किलो परिमाणवाचक विशेषण नंबर बे ज़्यादा लोग बैठने से नाव पलट गई ज़्यादा अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण नंबर त्रन कौवे का रंग काला होता है काला गुणवाचक विशेषण नंबर चार हमें दोनों अहमदाबाद घूमने गए दोनों निश्चित संख्यावाचक विशेषण नंबर पाँच मेरा काम पूरा हो गया पूरा परिमाणवाचक विशेषण विभाग नंबर चार नंबर एक विशाल पाँच लीटर तेल लेकर आई तो पांच लीटर परिमाणवाचक विशेषण नंबर बे यह पेंसिल हिरल की है व्यक्तिवाचक विशेषण नंबर त्रन कुछ लड़कों ने पर्यावरण बचाने का बीड़ा उठाया कुछ अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण नंबर चार बगीचे में लाल फूल ज्यादा है लाल गुणवाचक विशेषण नंबर पाँच दवर डेढ़ बजे स्कूल आया डेढ़ बजे निश्चित संख्यावाचक विशेषण विभाग नंबर पाँच नंबर एक मेरे पास हजार रुपये है हजार निश्चित संख्यावाचक विशेषण नंबर बे मैंने बाजार से बहुत खरीदारी की बहुत परिमाणवाचक विशेषण नंबर तरह इला ने एक किलो हल्दी खरीदी एक किलो अटे परिमाणवाचक विशेषण नंबर चार वह लड़की पढ़ रही है वह सार्वनामिक विशेषण नंबर पाँच मैंने पंजाबी खाना खाया पंजाबी गुणवाचक विशेषण प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित वाक्य के काल पहचान कर का लिखिए जमना गुण पांच विभाग एक नंबर एक दीपक कल आने वाला है भविष्य काल नंबर बे बच्चे मैदान में, में खेल रहे हैं वर्तमान काल नंबर तरण दक्षेश ने कहानी सुनाई भूत काल नंबर चार हम हिंदी सीखते हैं वर्तमान काल नंबर पाँच बेटी हवा को चुमेगी भविष्य काल विभाग नंबर बे तालाब में कमल के फूल थे भूतकाल नंबर बे माली बगीचे से फूल चुनेगा भविष्य काल नंबर तरन गांधीनगर गुजरात में है वर्तमान काल नंबर चार पिताजी के जूते खो गए भूतकाल नंबर पाँच बेटी तितली बनना चाहती है भविष्य काल विभाग नंबर त्रन नंबर एक चौथी स्त्री का बेटा हीरा है वर्तमान काल नंबर बे लड़के के पास एक चर्वत्री थी भूतकाल नंबर तरन डाकिया डाक लाएगा भविष्यकाल नंबर चार मैं दादाजी के साथ मंदिर जाता हूँ वर्तमान काल नंबर पाँच मेरे पैरों में दर्द हो रहा था भूतकाल विभाग नंबर चार नंबर नंबर चूहे उछल कूद कर कर रहे थे भूतकाल कप्तान नाश्ता रहा है वर्तमान काल नंबर हजरत अली राज काज का काम करते थे भूतकाल नंबर चार हम उज्जैन जाएंगे भविष्य काल नंबर पाँच आज स्कूल की छुट्टी है वर्तमान काल विभाग नंबर पाँच नंबर एक हम भी तुम्हारे साथ चलेंगे वर्तमान काल नंबर बे दादी जी अखबार पढ़ रही थी भूतकाल नंबर तर मैं किताबें खरीदूंगी भविष्य काल नंबर चार हम पहले रामनगर में रहते थे भूतकाल नंबर पाँच जानकी कपड़े खरीदेंगी भविष्य काल प्रश्न नंबर पाँच निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए जमना गुण पाँच जो है विभाग नंबर एक तेम भावा है जै ती जको त्यार विभाग नंबर बेहन भावार्थ आपेलो है ત્યાર પછી વિભાગ નંબર ત્રણનો પણ ભાવાર્થ આપેલો છે જે તમે અહીં જોઈ શકો છો તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી એકમ કસોટીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડિયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરજો જેથી તે લોકોને પણ આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે